अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं मोहम्मद रिजवान और आप देख रहे हैं आरएस टीवी। आरएस टीवी में आप सबको खुशामदीद। आज की वीडियो बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। आज की वीडियो में मैं आपको माइक्रोवेव के हवाले से बहुत सारे सवालात के जवाब देने वाला हूं। ये वीडियो 3 पार्ट्स में शूट की जाएगी क्योंकि इसमें मैं आपको बताऊंगा कि माइक्रोवेव ओवन के कितने मोड्स होते हैं या आप कह लें कितनी टाइप्स होती हैं, और हर टाइप के ओवन में या हर मोड में हम किस तरह का बर्तन यूज़ कर सकते हैं और उसमें हम क्या कुक कर सकते हैं, क्या बेक कर सकते हैं, क्या ग्रिल कर सकते हैं। वैसे तो माइक्रोवेव ओवन की जो टाइप्स हैं या मोड्स अवेलेबल हैं वो 3 हैं। पहली है सोलो माइक्रोवेव ओवन, दूसरी है ग्रिल माइक्रोवेव ओवन जो कि कॉम्बी मोड के साथ आता है जिसमें माइक्रोवेव एंड कॉम्बी दोनों होते हैं, और तीसरा है कन्वेक्शन माइक्रोवेव ओवन जिसकी पहचान है कि उसमें एक फैन होता है। ये तीनों मोड्स मैं आपको अलग अलग वीडियोस में बताऊंगा ताकि आपको बिल्कुल कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए और बहुत डिटेल में हम बात करेंगे। आपको मुकम्मल सिखा दूंगा, एक्सपर्ट बना दूंगा, आपको तमाम चीजें बता दूंगा। मुझसे जो बहुत सारे सवालात किए जाते हैं कि जी फ्ला मॉडल के ओवन में बेकिंग कर सकते हैं, ओरिएंट का ओवन है उसको यूज करने का तरीका बता दें, मेरा हायर का ओवन है क्या उसमें बेकिंग हो सकती है, उसमें किस तरह के बर्तन इस्तेमाल कर सकते हैं, उसको इस्तेमाल करने का तरीका, उसमें बेकिंग का तरीका बता दें, मुझे कन्वेक्शन सिस्टम को यूज करने का तरीका बता दें, कॉम्बी कैसे यूज करना है। इतने सारे सवाल आते हैं। देखें, मैं मार्केट में इतने बेशुमार माइक्रोवेव ओवन अवेलेबल है, मैं हर एक मॉडल के ऊपर वीडियो नहीं बना सकता, लेकिन कोर कॉन्सेप्ट जो हर ओवन के ऊपर सेम फॉर्मूला अप्लाई होता है, आज मैं आपको वो तमाम चीजें बता दूंगा, लेकिन 3 पार्ट्स में ये वीडियो होगी। तो आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने आरएस टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि इन 3 वीडियोस में आप बहुत कुछ सीखने वाले हैं। आपको ओवन की ईची बीची हर चीज मालूम होने वाली है। तो पार्ट 1 में हम बात करेंगे सोलो माइक्रोवेव ओवन की, कि वो क्या होता है और वो किस तरह काम करता है, उसमें हम क्या कर सकते हैं और किस तरह के बर्तन यूज कर सकते हैं। तो आज मैं आपको ओवन का एक वो पार्ट दिखा रहा हूं जो कि ओवन का हार्ट होता है, माइक्रोवेव ओवन का दिल कह सकते हैं आप उसे। अगर वो काम करना छोड़ दे तो माइक्रोवेव ओवन की परफॉर्मेंस खत्म हो जाती है, यानी कि माइक्रोवेव ओवन काम करना छोड़ देता है। और वो जो कंपोनेंट है वो आपने आज तक नहीं देखा होगा, और मैं आपको आज ये भी दिखाऊंगा कि ओवन के अंदर, माइक्रोवेव ओवन के अंदर जो रेडिएशंस आती हैं वो कहां से माइक्रोवेव ओवन के अंदर आती हैं और किसके थ्रू आती हैं। तो आइए मैं आपको दिखाता हूं वाला कंपोनेंट। दोस्तों, ये वाला कंपोनेंट जो कि किसी भी माइक्रोवेव ओवन का हार्ट होता है, उसका दिल कहलाता है। हर माइक्रोवेव ओवन में ये कंपोनेंट लाजमी होता है, इसे कहते हैं मैग्नेट्रॉन। मैग्नेट्रॉन ही वो कंपोनेंट है जो कि माइक्रोवेव ओवन के अंदर हीट जनरेट करता है, माइक्रोवेव रेडिएशंस पैदा करता है। ये जो इसके पीछे आप देख रहे हैं 2 तारें, यहां से ये जो सुराख है, यहां से इसका पावर सप्लाई होती है, और इसमें जो है जब पावर सप्लाई आती है तो इसमें हीट पैदा होती है। मैं आपको इसका पूरा मैकेनिज्म नहीं बता रहा क्योंकि वो एक कंप्लीट इंजीनियरिंग है, मैं आपको कोर कॉन्सेप्ट दे रहा हूं कि ये मैग्नेट्रॉन कैसे काम करता है, इसका काम क्या होता है। यहाँ पे जब हीट जनरेट होती है तो यहाँ से ये इसके फिन्स लगे हुए हैं, इसको ठंडा रखने के लिए मैग्नेट लगा हुआ है इसके अंदर, और ये आखिर में एक ट्यूब है। इस ट्यूब में से जो माइक्रोवेव रेडिएशंस हैं वो आगे इसके नोजल लगी हुई होती है, जो कि इस नोजल के थ्रू एक जो आउट निकलने का रास्ता होता है, बाहर निकलने का रास्ता होता है। यहां से वो माइक्रोवेव रेडिएशन जो कि बहुत ज्यादा हाई पावर की होती हैं, बहुत ज्यादा हीट जनरेट करती हैं, वो माइक्रोवेव के अंदर दाखिल हो जाती हैं। और वो जब माइक्रोवेव के अंदर दाखिल होती हैं तो वो आपके फूड पार्टिकल्स, ये जो आपकी फूड होती है माइक्रोवेव ओवन में, उसमें ये एंटर हो जाती है। उसमें जो वाटर कंटेंट होता है आपकी फूड में, वो उन वाटर कंटेंट्स के अंदर जाके रिजाइड करती है, उनको हीटअप करती है, जिसकी वजह से आपका खाना गर्म होता है। तो ये होता है मैग्नेट्रॉन जो कि माइक्रोवेव के अंदर माइक्रोवेव रेडिएशंस पैदा करता है, जिससे हीट पैदा होती है। तो सोलो माइक्रोवेव ओवन सिर्फ और सिर्फ मैग्नेट्रॉन की बेस पे, रेडिएशंस की बेस पे चीजों को गर्म करता है। अब जो आजकल सोलो माइक्रोवेव ओवन आ रहे हैं उनके अंदर एक एलिमेंट और होता है जो कि हीटिंग का काम करता है, उसे हीटर कहते हैं। लेकिन मैं आपको इस वीडियो में हीटर की इमेजेस दिखा रहा हूं। ये आप इमेजेस देखिए, हीटर की इमेजेस, और फिर मैं आपको बताता हूं कि हीटर क्या काम करता है। देखिए हीटर की इमेजेस।
तो दोस्तों ये थी हीटर की इमेजेस। मुख्तलिफ ओवंस में मुख्तलिफ डिजाइन के हीटर्स लगे हुए होते हैं। ये हीटर्स क्या करते हैं, ये सेफ हैं, माइक्रोवेव रेडिएशंस के मुकाबले में ये हीट पैदा करते हैं। जैसे एक नॉर्मल एक हीटर होता है, ये हीटिंग एलिमेंट्स हैं और इसमें हीट के थ्रू चीजें गर्म होती हैं। ये ज्यादातर बेकिंग के लिए और कुकिंग के लिए और ग्रिलिंग के लिए यूज होता है। तो ये हम डिटेल में बात करेंगे कि अगली वीडियो में, कि जो मैंने आपको बताया कि कॉम्बी मोड के ओवन जो होते हैं, ग्रिलिंग प्लस माइक्रोवेव मिलके काम करते हैं, वो उसकी हम अगली वीडियो में बात करेंगे। उसके बाद थर्ड वीडियो में हम बात करेंगे कन्वेक्शन माइक्रोवेव ओवन क्या होते हैं, वो किस तरह काम करते हैं। अच्छा, मैं इस वीडियो में आपको ये भी बताता हूं कि आप जो सोलो माइक्रोवेव है जिसमें मैग्नेट्रॉन काम करता है, जिसमें माइक्रोवेव रेडिएशंस पैदा होती हैं, उसमें आप किस तरह के बर्तन यूज कर सकते हैं। उसमें आप यूज कर सकते हैं ओवन प्रूफ प्लास्टिक, यानी कि वो प्लास्टिक जिस पे लिखा होता है कि ये ओवन फ्रेंडली है, ओवन प्रूफ है। दूसरा ओवन प्रूफ सेरामिक्स, जो कि गोल्ड प्लेटेड ना हो या सिल्वर प्लेटेड ना हो, ठीक है। उसके अलावा ओवन प्रूफ ग्लास जो कि आप यूज कर सकते हैं। उसके अंदर आपने स्टील का बर्तन यूज नहीं करना, उससे नुकसान का खदशा है। और आपने एक बात याद रखनी है, जब भी आपने माइक्रोवेव ओवन में कोई चीज गर्म करनी है तो आपने उसको ढक लेना है। अच्छा, अब आखिर में बात कर लेते हैं कि माइक्रोवेव ओवन में क्या कर सकते हैं। देखिए, माइक्रोवेव ओवन बेसिकली एक वो गैजेट है जो घर में आसानी के लिए, घर में सहूलत के लिए आप लेके आते हैं। अगर आपको खाना गर्म करना है, पहले से पका हुआ खाना है, उसको रीहीट करना है, तो उसके लिए माइक्रोवेव ओवन यूज करते हैं। और उसके अलावा अगर आपने फ्रीजर में रखी हुई चीजों को डीफ्रॉस्ट करना है तो उसके लिए भी आप माइक्रोवेव ओवन का ही इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा आपने पॉपकॉर्न्स बनाने हैं, आपने नूडल्स बनाने हैं, चावल उबालने हैं, चाय बनानी है, दूध उबालना है, ये हल्के फुल्के काम आप माइक्रोवेव ओवन में कर सकते हैं। कुकिंग भी कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए अगेन वो आपका एलिमेंट जो हीटिंग एलिमेंट है और ग्रिलिंग और कॉम्बी वाला ऑप्शन है वो यूज करेंगे। वो हम अगली वीडियो में डिस्कवर करेंगे, उसको अगली वीडियो में हम सीखेंगे। और आखिरी वीडियो में आपको मैं बताऊंगा कि जो माइक्रोवेव ओवन से हटके होगी, जो कि खाली कन्वेक्शन ओवन के बारे में होगी, जिसमें मैं आपको ये बताऊंगा कि माइक्रोवेव कन्वेक्शन और सिर्फ कन्वेक्शन ओवन में क्या फर्क है और आप इनको कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और आपने माइक्रोवेव के हवाले से बहुत कुछ सीखा होगा। जुड़े रहिए आरएस टीवी के साथ, सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, नोटिफिकेशन को ऑन करना नहीं भूलिएगा, ताकि आप आने वाले पार्ट्स को मिस ना कर सकें। मिलते हैं अगले पार्ट में इसी सिलसिले की दूसरी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपने भाई अपने दोस्त रिजवान को इजाजत दीजिए। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।